हेलो, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो इस वीडियो में मैं आपको एक नए गेम की वीडियो दिखा रहा हूँ खेलकर। तो ये वीडियो है एक्सट्रीम सिमुलेटर ड्राइविंग की। तो इसमें हमने सारी कार खोल दी है। तो ये हम जा रहे हैं एयरपोर्ट की तरफ। तो एयरपोर्ट की तरफ जाते हुए आज आपको इस कार की स्पीड दिखाएंगे, टॉप स्पीड कितनी है। तो रास्ते में एक्सीडेंट हो गया, तो आगे चलते हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं, देखते हैं ये कार कितनी स्पीड तक जा सकती है। ये 300 और ये 400 और ये 7वां गियर लग गया और 430। बस लगता है ये टॉप स्पीड 31। आगे दीवार आ रही है, मोड़ते हैं, लड़ जाएगी, कोई बात नहीं। एडिशन रोस्टर की स्पीड हम दिखा रहे हैं। तो ये गड्ढे में गिर चुकी है। तो यहाँ इसकी स्पीड देखिएगा कितनी है। ये शायद 500 टच कर दे, पर नहीं की, 500 टच कर दी। तो इसके बाद ये बहुत ज़्यादा ऊपर उड़ चुकी है। तो मेरे ख्याल से ये बिल्डिंग पे ही गिरेगी। अरे, और ये यहाँ से तो निकलेगी नहीं। चलिए, ओके, यहीं तक, बाय।